हाँ जी, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग भाई। गुड मॉर्निंग है। 2 दिन हो गए खींचम खींच सिस्टम हैंग करा। सब्सक्राइब तो करते हो नहीं, ऐसे ही गुड मॉर्निंग। जिन्होंने नहीं कर रखा उनको भी गुड मॉर्निंग। आबा दो आठे ना दौड़ी है ने ले भाई सिस्टम है। चकाचक हो जाएगा दुख के। क्या प्यारा सनसेट हो रहा है इस सच से। व्यूज दिखाऊं हैं। वहाँ पे 2 मशीनें खड़ी है। यहाँ पे डीजे खड़े, एक वो खड़ा, एक वो खड़े। यहाँ पे रखी है। मैं कैमरे की सेटिंग करने आया था। देखो मैं सिस्टम देखो भाई, दूर दूर तक कोई नहीं है। ये मेन रोड है और ये एक दुकान है जो अभी नहीं बनेगी। इधर और दिखाओ डीजे। इधर इधर है, वो दिखाता हूँ। अभी गिरता मैं इधर से बढ़िया व्यू जाएगा भाई साहब। है भाई सिस्टम सिस्टम सिस्टम।